पीपल एम बैक एंड मरियम बांगरडी वाला बेसिकली ड्रामा. अगर आपको नहीं पता मैं कौन हूँ तो आई यूज टू हैव यूट्यूब चैनल एंड रिसेंटली अगेन स्टार्टेड इट. तो या आई एम गोना टॉक अबाउट फिल्म्स टुडे सैटरडे. आई एम गोना प्रेफरेबली गोना टॉक अबाउट फिल्म्स हर सैटरडे. फिल्म ही फ्राइडे करने वाली थी लेकिन काफी क्लीचे हो जाता. सैटरडे इज गोना बी फिल्म्स. सो टुडे आई एम गोना टॉक अबाउट 3 LGBTQIA+ फिल्म्स दैट एवरीवन शुड वॉच. I have loved them and I'm just Pride Month gaya June mein to. Okay, let's do something related that. So yeah, it's called. The first film I'm going to talk about is Fire, directed by Deepa Mehta, released in 1996. I think it was on the 5th of November. I love that film. Okay, तो उस ज़माने की बात है जहाँ पे लोगों को ना intercast से प्रॉब्लम होता था. इंडिया में अभी भी है लेकिन उस जमाने में दीपा मेहता मेड अ फिल्म कुछ टॉक अबाउट अ लेस्बियन लव स्टोरी और अ लेस्बियन स्टोरी आई'ड से. सो इट इज अबाउट 6 कैरेक्टर्स मेनली जस्टिफाइंग 4 कैरेक्टर्स वेयर दीस 4 कैरेक्टर्स के पूरा राउंड घूमता है पूरा कहानी. जावेद जाफरी उन्होंने रीत सरकार डोंट नो यू नो कुलभूषण जी शबान आजमी नंदिता दास and then there's Rampal Bajaj, there is Ranjit Chaudhary. I don't want to mess up that, so I'm really scared also. इनके यार कहानी है उस जमाने में बात हो रहा है यहाँ पे pornography के बारे में बात हो रहा है affairs के बारे में बात हो रहा है. Women is like she's come from a small town and she's like there's a literal scene okay जहाँ पे ऐसा है कि she's come and she's just changed and she's wearing a sari blouse and she wears her husband's pants. She's happening to smoke and having fun like she's come to the city. So well done, so beautifully done, the entire film. Talks about faith as well, you know, that when you have faith towards something, what you lose during that time. I would suggest everyone to go watch it, it's available on YouTube. So, jaake dekho, mujhe bolo kaisa laga. This film is a little, I don't know how to say this, but thoda sa, you know, it's more like a sad story, but still a very love. It's a proper love story between two men. This released in the movie is called Holding the Man, released in 2015, directed by Neil Armfield. It's a adaptation of a proper book on written by Timothy Congreve. If I'm pronouncing it right, Congreve. I am wrong. Pronunciation is a fuck up in general. So. You can move that aside. ये book उनके ही जीवन के बारे में है उनके ही love story के बारे में है with John Calio. And वो this is the book has been written in the time when 1976 में they started falling in love and they were in a relationship. 1985 में they found out that they both are having the disease HIV which is known today. उस जमाने में तो नाम भी नहीं था. तो their love story is about coming out, being accepted and then having a disease जहाँ पे लोगों को लगता था उस जमाने में कि दिस इज ओनली अ वेरी स्पेसिफिक पीपल हु आर हैविंग अननेचुरल सेक्स को ही होता है वाली बात हो गई थी. एंड हाउ डू दे प्रोसीड, हाउ इज द प्रोसेस ऑफ वन पासिंग अवे सेकेंड लिविंग अ लॉन्गर लाइफ. एंड अ वेरी वेरी ब्यूटिफुल थिंग अबाउट दिस वेरी सैड ब्यूटिफुल थिंग इज दैट बुक खत्म हुआ 10 दिन के बाद द राइटर पास्ड अवे. सो वी इट वॉज अ वेरी वेरी क्लोज like a very close fit to my heart I'd say because I really like when it's a real life story तो बहुत ही hit होता है. तो Netflix पे है please जाके देखो मुझे बोलो कैसी लगी. The third film I'm going to talk about is going to be Love which is LOEV. अब ये जो film है काफी ही प्यारा मुशी मुशी film मैं बोल सकती हूँ. It's a love story ठीक है. It is directed by Sudhanshu Saria. The actors are played are Shiv Pandit plays Jay. Alex is played by Siddharth Menon and Sahil is played by Dhruv Ganesh. Okay, तो कहानी कुछ ऐसी होती है कि Sahil and Alex are dating and then Jay is come down okay to India and फिर ये दोनों मिलते हैं. They go for a Sahil and Jay go for a 48-hour trip to Mahabaleshwar. This is based in Mumbai and based in Mahabaleshwar. फिर कैसा होता है आई थिंक आई हैव अज्यूम्ड दैट दे बोथ आर वेरी क्लोज फ्रेंड्स और लाइक लवर्स फ्रेंड बेनिफिट्स एक्स बॉयफ्रेंड्स हु मीट एट द एंटायर जर्नी इज ऑफ 48 आवर्स ओनली. लेकिन वो पूरा दिखाया है कि हाउ लव वॉज फॉर देम लाइक शिव पंडित इज इन लव विद ध्रुव एंड देन हाउ इज द कॉन्फ्लिक्ट एंड ही इज डेटिंग एलेक्स एंड इट्स एलेक्स हैज बीन सेड मैरिड. मैं थोड़ी बहुत ही हाइपर हो जाती हूँ. सो
बहुत ही सुंदर फिल्म है, वेरी वेल डन, वेरी वेल डायरेक्टेड, वेरी सिंपल ब्यूटीफुल शॉट्स। वहां पे एक शॉट है जहां पे आई थिंक दे गॉट फॉर अ ट्रेक, खूबसूरत शॉट्स है, खूबसूरत सीन्स है, खूबसूरत डायलॉग्स है, तो लव जरा देख लेना। लेट मी नो हाउ डू यू लाइक ऑल दीज फिल्म्स एंड देन वी कैन डिस्कस इफ यू वांट मी टू डू समथिंग वेरी स्पेसिफिक अबाउट अ वेरी स्पेसिफिक टॉपिक। अपार्ट दैट लाइक कमेंट शेयर सब्सक्राइब टू माई चैनल और टेल योर फ्रेंड्स अबाउट दीज फिल्म्स। इफ यू हैव वॉच्ड दीज फिल्म्स एंड यू वांट टू शेयर योर एक्सपीरियंस इन कमेंट सेक्शन है, डीएम है, डिस्क्रिप्शन में पुट माई इंस्टाग्राम आईडी। ओके सो सी यू, बाय बाय।